भाई ये लड़की कहाँ रहती है बता दो ना। अच्छा ये लड़किया, हाँ। देखिए ये इसका मम्मी है, इससे पूछ लीजिए बता दीजिए। फिर भी नहीं ना पता चला, ये उसका घरवा है, डायरेक्ट चल जाइएगा। और अगर फिर भी नहीं ना मिला, देखिए ये इसका मौसी है, अब फिर भी नहीं ना मिला, देखिए ये इसका मौसा, इन लोग से पूछ लीजिएगा। पकड़, अरे इन लोग से ही पता नहीं ना चला, ये उसका नाना है, ये तो पक्का ले जाएगा जी आपको उसका पास। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ। साला, आज तक हम लोग नहीं खोज पाए रहे इसको, तुमका फोटो लेके घूम रहा है उसका। चल भाई ऐसे, मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी। साला कलुआ।